एक जंगल में एक जिराफ रहता था। वह बहुत ही लंबा था और उसकी गर्दन बहुत लंबी थी। वह जंगल के सभी पेड़ों के पत्ते खाता था जो अन्य जानवरों के लिए पहुंच से बाहर थे। जिराफ ने सोचा कि वह जंगल के अन्य जानवरों के साथ मित्रता करना चाहता है। वह एक शेर के पास गया और कहा, नमस्ते शेर जी, मैं आपका मित्र बनना चाहता हूं। शेर ने कहा, तुम मेरे मित्र कैसे बन सकते हो? जिराफ ने कहा, मैं आपके लिए भी पत्ते ला सकता हूं। मैं आपकी हर संभव मदद करूंगा। शेर ने जिराफ की बात मानी और दोनों अच्छे मित्र बन गए। जिराफ ने अपनी लंबी गर्दन का उपयोग जंगल के जानवरों की मदद करने में किया और सभी जानवर जिराफ को बहुत पसंद करने लगे। जिराफ की मित्रता ने जंगल को और भी सुंदर बना दिया।